एब्सोल्युटली फ्री। लोग मुझे सारे टायर्स फ्री में मिलते हैं। अरे यो, तुम्हारा स्टाइल बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा भाव ताव करते जी। ओके लुईजी तुमको दूसरा ऑफर देता है। अगर तुम एक टायर खरीदेगा तो हम तुमको अरे जरा देखो तो रमोन तो मैं भी तीसरा ऑफर दे रहा। नो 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 आई डोंट वांट दैट। देखो मेरा बात है। You the last offer। तुम एक टायर लेगा तो हम तुमको 7 स्नो टायर्स फ्री देना। खत्म। तुमको लेना तो बोल देना, मेरे साथ तुमको मालूम। ओह ज़ेड, एक स्पॉट तो रह गया, वो देखो वहाँ बॉनेट के ऊपर। No, no, no. Please stop। थैंक्स रेड। ये किस खुशी में था? तुम कोजी कॉन्स में रहना चाहोगे या नहीं?